हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास बजाज का एक मिक्सी आया है। ये बजाज का मिक्सी है। ये बहुत ही ज़ोर से आवाज़ करता है। इसका बुश जो है ख़राब हो गया। ये देखिए पूरा कैपलर आप देख सकते हैं, ये हिल रहा है। सप्टा इसका पूरा अंदर से हिल रहा है। इसका मतलब है बुश आवाज़ करता है। ये एम्पियर भी ज़्यादा ले रहा है। तो अभी आपको चला के दिखाते हैं कितना ज़ोर से आवाज़ कर रही है। ये देखिए पूरा ज़ोर से आवाज़ करता है। इसका जो बूस है, बूस पूरा घिस गया है। तो आज हम इसका बूस चेंज करेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसको पूरा खोल लेते हैं। ये देखिए मैंने पूरा मोटर बाहर निकाल लिया है। देखिए पूरा इसका बूस घिस गया है। देखिए पूरा हिल रहा है सबटा। तो आज हम इसका बूस चेंज करेंगे। अंदाज से पीछे वाला बूस ख़राब नहीं है। पीछे वाला बूस बहुत ही कम ख़राब होता है, क्योंकि पीछे वाला बूस पे ज़्यादा लोड नहीं पड़ता है, वो जल्दी ख़राब नहीं होता है। आगे वाला ही बूस ज़्यादा घिसता है। तो हम आगे वाला बूस चेंज करेंगे। पीछे वाला भी चेक करके देख लेते हैं ख़राब हुआ है या नहीं। मेरे अंदाज से ख़राब नहीं हुआ है। तो चलिए हम इसको खोल लेते हैं। पहले इसमें 8 नंबर पाना लगाना है। 8 नंबर पाना से ये खुल जाएगा। तो चलिए खोल लेते हैं इसको। इसमें 2 नट लगा रहता है दोनों साइड। तो दोनों नट खोल लेना है। खुल गया। यहाँ पे कार्बन लगा हुआ रहता है। कार्बन को बाहर निकाल लेना है। ये निकल गया मेरा कार्बन। अब पूरा बॉडी बाहर निकाल लेना है, यानी पूरा आर्मेचर सब। इसके अंदर एक गुल्ली लगा रहता है। ये देखिए इसके अंदर है। तो आपको निकाल के दिखा देते हैं। ये देखिए, ये इसको आपको गुम नहीं करना है, क्योंकि इसी के बल पे ये रहता है खड़ा। और अच्छी तरह से ये रोटरिंग करता है, अच्छे से घूमता है बहुत ही स्पीड में। इसी की वजह से तो इसे गुम नहीं करना है, इसे संभाल कर रखना है। तो चलिए पीछे वाला बुश चेक कर लेते हैं। देखिए पीछे वाला थोड़ा सा भी ख़राब नहीं है। जिस तरह से नया रहता है उसी तरह से है। तो पीछे में जैसे कि मैंने बताया कि पीछे वाला जल्दी ख़राब नहीं होता है, तो किसी का भी ख़राब जल्दी नहीं होता है पीछे वाला। तो चलिए हम इसकी सफाई सिर्फ कर देते हैं। इसके अंदर जितना कचरा है इसको साफ़ कर देंगे और आगे वाला बूस चेंज करेंगे। तो चलिए आगे वाला बूस चेंज करते हैं। ये देखिए पूरा बूस भी हिल रहा है और पूरा देखिए पूरा गैप हो गया है। तो आपको सप्टा भी देख लेना है कि हमारा सप्टा तो नहीं घिसा है ना। तो देखिए सप्टा नहीं घिसा, यानी आर्मेचर वाला सप्टा। तो ये सही है। तो हम बूस चेंज करेंगे। बूस चेंज करने के लिए आपको ये बम्बू जैसा बीच में होल वाला कुछ चीज़ ले लेना है और इसके ऊपर रखना है। और फिर सप्टा कोई एक छोटा सा छड़ वगैरह कुछ ले लेना है और इसके ऊपर इस तरह से रख के आप ठोकेंगे तो बूस निकल जाएगा। तो चलिए हम निकाल लेते हैं। देखिए निकल गया। इस तरह से निकालने में बहुत ही आसानी होती है, थोड़ी सी भी दिक्कत नहीं होगी। तो आपको इसमें देख लेना है। इसमें नंबर लिखा हुआ रहता है बुश में। तो इसमें 048 लगता है। तो इसमें देख लेते हैं कौन सा नंबर लगा हुआ है। इसमें देखिए नंबर लिखा हुआ नहीं है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं। हम इसी के माप के बुश लगा लेंगे। ये देखिए इसी के साइज़ का है और सप्टा में लगा के देखेंगे कि हमारा फिक्स हो रहा है या नहीं। ये देखिए हमारा बुश ये वाला नहीं है, ये थोड़ा सा हच है। तो और इससे छोटा लेना पड़ेगा, यानी कम गैप वाला मुँह। ये वाला हमारा सही है। देखिए ये हमारा सही है। 048 बुश लगा इसमें, 048। तो चलिए हम इसी को लगा देते हैं। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। ये जो दबाने के लिए इसका जो लॉक रहता है, हम इसको बाहर निकाल लेंगे, फिर बुश लगाएंगे। तो चलिए इसी तरह से हम इसको रख देंगे और कोई पतला चीज़ लेंगे और इधर से ठोकेंगे तो ये निकल जाएगा। बहुत ही आराम से निकल जाता है। जिस तरह से आराम से हमारा बुश निकला, उसी तरह से ये भी निकल जाता है। तो चलिए तो हम निकाल लेंगे। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने सब साफ़ कर लिया है। ये है मेरा नया बूस। तो हम पहले बूस को लगा देंगे और फिर जो फॉर्म आता है इस फॉर्म को लगा देंगे। ये फॉर्म इसलिए लगाया जाता है ताकि बूस हमारा जाम रहे। इस फॉर्म को लगाने के बाद देखिए मेरा फॉर्म बड़ा हो गया, लगता है थोड़ा सा काटना पड़ेगा। पहले दबा के देख लेते हैं। तो देखिए हम इसको पहले बैठा दिए, थोड़ा सा दबा लेना है ताकि ये छिटके नहीं।
यानी इधर से इधर ही लेना और फिर पेचकस से, या फिर आपके पास अगर गोल जैसा इस तरह का है तो इसके ऊपर रख के मारेंगे तो बेहतर रहेगा। तो चलिए हम पेचकस से इसे कर लेते हैं, क्योंकि इसका मुंह फैल नहीं है, इसके साइज़ का है नहीं। तो हम पेचकस से दोनों साइड, चारों साइड मिलाकर मार देख के बैठा देंगे इसको। ये देखिए मेरा हो गया। तो चलिए अब हम इसे सेट कर देते हैं। देखिए मेरा पूरा मोटर सेट हो गया है। अब हम इसका कार्बन लगा देते हैं। ये कार्बन को इस तरह से लगाना है और सबको इसके अंदर घुसा देना है और ये पिन लगा देना है। इसमें कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया। तो चलिए अब हम इसे चलाकर चेक करते हैं। ये मैंने सीरीज लैंप में लगा दिया और बॉडी करंट पहले चेक कर लेते हैं, सब सही है। देखिए हमारा मिक्सी चालू हो गया। मैन में अब चला के दिखाता है। ये सीरीज लैंप रहता है, इसमें वोल्टेज कम रहता है, यह सिर्फ चेक करने के लिए रहता है। देखिए हमारा मोटर चलने लगा। तो चलिए इसे सेट कर देते हैं। ये देखिए मेरा पूरा मिक्सी फिट हो गया। देखिए सब चीज़ अब फ्री भी है, पूरा जाम भी नहीं है। तो चलिए अब हम इसको चला के आपको चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए सब चीज़ सही है। अब देखिए आवाज़ भी खड़खड़ की तरह नहीं करने लगा। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करके कमेंट में हमें बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।